अगर हाई क्वालिटी साउंड इफेक्ट्स फ्री में चाहिए तो ये 3 वेबसाइट आपके लिए ही है। फर्स्ट वेबसाइट है BBC लाइब्रेरी। यहाँ आपको हर सीन और हर सिचुएशन के लिए साउंड इफेक्ट्स फ्री में मिल जाएंगे। सेकंड वेबसाइट है Zapsplat। इस वेबसाइट में आपको हाई क्वालिटी साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे। और अगर आपको मीम साउंड इफेक्ट्स ज्यादा पसंद है तो आपके लिए ये वेबसाइट बेस्ट रहेगा। यहाँ पर आपको सारे ट्रेंडिंग मीम साउंड्स मिल जाएंगे। बस कलरफुल बटन्स को दबाओ, साउंड सुनो और एक क्लिक में डाउनलोड कर लो। वेबसाइट्स का नाम मैंने कमेंट सेक्शन में पिन कर दिया है, तो जाओ चेक करो। अब इस वीडियो को अपने एडिटर दोस्तों के साथ शेयर कर देना और फॉलो बटन भी दबा देना।